ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل مولاي صل حضرات ایک آدمی 363 نمازی تھی سال میں کتنے دن ہوتے ہیں 365 وہ عید اور بقرہ عید کی نماز پڑھتا تھا صرف بقرہ عید کی اور عید کی نماز پڑھتا تھا ایک بار سفر کر رہا تھا اور ٹکٹ نہیں لیا تھا ٹی ٹی آ گیا کڑک تھا وہ اب گھبراہٹ ہو رہی ہے کہ کرے تو کیا کرے لیٹرنگ کی طرف بڑھا تو اندر سے دروازہ لاگ ٹی ٹی قریب ہی آ رہا ہے تو اس نے اپنا گمچھا پھیلایا اور نیت باندھ کر نماز شروع کر ٹی ٹی کھڑا ہے دیکھ رہا ہے غور سے دیکھ رہا ہے ایک گھنٹہ ہو گیا دو گھنٹہ ہو گیا تین گھنٹہ ہو گیا چار گھنٹہ ہو گیا چار گھنٹے کے بعد کہہ رہا السلام علیکم رحمۃ اللہ تو ٹی ٹی نے جیسے ہی چاہا کہ کچھ پوچھے اس نے پھر نیت باندھ لی تو ٹی ٹی نے ایک آدمی سے پوچھا بھیا یہ کر کیا رہا ہے کہا یہ نماز پڑھ رہا ہے کہا کون سی نماز ہے کہا میں یہ تو نہیں جانتا ہوں کہ کون سی نماز ہے اتنا جانتا ہوں کہ یہ ظہر کا وقت ہے ظہر میں 12 رکعت ہوتی ہے اور ابھی 4 گھنٹے میں 4 ہوئی چار ہوئی ہے اب آپ سمجھ لیں کہ کتنی دیر کے بعد یہ فارغ ہوگا تو محبت کے ساتھ دل لگا کے تھوڑا سا آپ قریب آئیں تھوڑا سا حسینی انداز حسینی رنگ میں دل کو رنگ دیجیے تھوڑا سا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بول دیں سبحان اللہ سینے سے آواز نکال کے بول دیں سبحان اللہ شمع کہیں بھی جلا دی جائے روشن کر دی جائے نہ کوئی کارڈ نہ کوئی نیوتا نہ کوئی دعوت شمع جلا دیجئے پروانے خود بخود کھچے چلے آتے ہیں پھر پروانوں کی کیا مجال کہ جب تک شمع جلتی رہے جب تک شمع روشن رہے وہاں سے وہ چلے جائیں وہ اپنی قربانیاں پیش کرتے رہتے ہیں کچھ ایسا ہی ہوتا ہے جب ہماری جماعت کا شاعر اپنے خوبصورت لہجے کے ساتھ ساتھ اپنی بلند فکر کے حوالے سے اپنی مضبوط نمائندگی کرتا ہے تو وہ شاعر رسول نعرہ تحسین و تعریف بلند کرتے ہوئے دیوانے غوث و خواجہ روپیوں کی ایسی بارش کرتے ہیں جیسے شمع پر پروانے اپنی جان کی قربانی پیش کرتے ہیں آئیے میں اپنی جماعت کے بڑے ہی محترم نام کا استقبال کرتا ہوں اور اسے آپ کی سماعت تک پہنچا رہا ہوں جناب کلیم طارق سیدن پوری اچھے لہجے کے حوالے سے ان کی اپنی ایک پہچان ہے بلند فکر کے حوالے سے ان کی اپنی جان ہے آئیے محبت کے ساتھ جان پہچان اور سمان کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ مائک کلیم طارق سیدن پوری کے حوالے کیا جائے جناب کلیم طارق سیدن پوری تشریف لا رہے ہیں کہ مصر والے نہ تور والے ہیں مصر والے نہ تور والے ہیں میرے آقا تو نور والے ہیں مصر والے نہ تور والے ہیں میرے آقا تو نور والے ہیں جناب کلیم طارق سیدن حاضرین محفل السلام علیکم تیار ہے آپ صدر علی وقار جناب عارف پردھان صاحب آج کے اس مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں میں چاہتا ہوں کہ براہ راست اپنی بات شروع کروں واحد انصاری صاحب تشریف رکھتے ہیں شورا کرام کی توجہ کا طالب میں پڑھتا ہوں سماعت کرے بطور خاص ایک مطلع اور دو شعر نعت کے سنیے گا ان کی یادوں میں ایک بار محبت سے کہے سبحان اللہ ان کی یادوں میں ڈوبے ہوئے ان کی یادوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کا ہی تذکرہ کر رہے ہیں ان کی یادوں میں ڈوبے ہوئے
बाबा उनका ही तज़किरा कर रहे हैं। उनकी यादों में डूबे हुए हैं, उनका ही तज़किरा कर रहे हैं। ख्वाबों में भी नबी के दीवाने मुस्तफा कर रहे हैं। वाह, ख्वाब में भी नबी के दीवाने मुस्तफा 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 कर रहे हैं। वाह, ख्वाब में भी नबी के दीवाने। दोबारा पढ़ दे भाई, थोड़ा सा जुड़े आप लोग, यहाँ से मुशारे को मुशारा बनाए। एक बार मचल के गए सुभान अल्लाह। उनकी यादों में डूबे हुए हैं, उनकी यादों में डूबे हुए हैं, उनका ही तज़किरा कर रहे हैं। उनकी यादों में डूबे हुए हैं। वाह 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 वाह, उनकी यादों में डूबे हुए हैं, उनकी यादों में डूबे हुए हैं, उनका ही तज़किरा कर रहे हैं। ख्वाबों में भी नबी के दीवाने मुस्तफा कर रहे हैं। ख्वाबों में भी दीवाने, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान करीमी मैं हाजिर करता हूँ। समाज करें बतौर खास, अल्लाह अल्लाह सुनिएगा, अल्लाह अल्लाह ये खिलाफ़े आका, अल्लाह अल्लाह ये खिलाफ़े आका कर रहे हैं जो पत्थर की बारिश, अल्लाह अल्लाह ये खिलाफ़े आका कर रहे हैं जो पत्थर की बारिश। हाँ, अल्लाह अल्लाह ये अखलाक कर रहे हैं जो पत्थर की बारिश, अल्लाह अल्लाह ये अखलाक हक में भी आका हमारे हाथ उठा कर दुआ कर रहे। अरे वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बेशक ये अखलाक मुस्तफा है। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, आल इंडिया नातिया मुशायरा, जनाबे कलीम तारिक सैदरपुरी, डॉक्टर नसीर अंसारी, प्रधान हाजी मोहम्मद आरिफ, वसीम रामपुरी, अकरम जलालपुरी। सुभान अल्लाह। अरे वाह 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 वाह, ख्वाब में बहुत अच्छी निजाम, ख्वाब में क्या बात, नबी के दीवाने अल्लाह अल्लाह ये अखलाक आका कर रहे हैं जो पत्थर की बारिश, अल्लाह अल्लाह ये अखलाक आका, अल्लाह अल्लाह ये अखलाक आका कर रहे हैं जो पत्थर की बारिश, उनके हक में भी आका हमारे हाथ
वाह के हक में भी आका हमारे, वाह वाह वाह, हाथ उठाकर दुआ कर रहे हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र चाहे नस्र में हो चाहे नज़्म में हो, जी भाई, हर तरीके से बाई से बरकत है। मैं हाजिर करता हूँ शोरा इकराम की जमात के हवाले से आप तक पहुँचाता हूँ इंशाल्लाह ताला, आप जुड़ेंगे, आपकी दुआएं मिलेंगे। हाजिर करता हूँ समाज कर रहे हैं जावेद भाई, कर रहे हैं जो आका की बातें, कर रहे हैं जो आका की बातें, पढ़ रहे हैं जो आका की नातें, कर रहे हैं जो आका की बातें, कर रहे हैं जो आका की बातें, कर रहे हैं जो आका की बातें, पढ़ रहे हैं जो आका की नातें, ऐसे लोगों रब के फरिश्ते अर्श पर तज़किरा कर रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, आए हाय हाय, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, कलीम भाई क्या कहने हैं भाई, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, आए हाय हाय हाय, कितने मजबूत शायरी, वाह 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 वाह, ख्वाब में भी नबी अर्श पर तज़किरा कर रहे हैं, जो आका की बातें, पढ़ रहे हैं जो आका की नातें, कर रहे हैं जो आका की बातें, कर रहे हैं जो आका की बातें, पढ़ रहे हैं जो आका की नातें, ऐसे रब के फरिश्ते अर्श पर तज़किरा कर रहे हैं। बहुत उम्दा कलीम, वाह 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 वाह, क्या कहने भाई, क्या कहने, वाकई दिल लगा के कलीम तारीफ पढ़ रहे हैं, और जो शायरी इस वक्त पढ़ रहे हैं पूरी जिम्मेदारी के साथ, अगर जिला अंबेडकर नगर के किसी मुशायरे जलसे में ये शायरी पढ़ दी जाए तो मजमे में आग लग जाएगी। ये हवा, हाँ हाँ, ये हवाओं के पुरकैफ झोंके, ये हवाओं के पुरकैफ झोंके आ रहे हैं मदीने से होके, ये हवाओं के पुरकैफ झोंके, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये हवाओं के पुरकैफ झोंके, ये हवाओं के पुरकैफ झोंके आ रहे हैं मदीने से होके, अपने रुख को जिधर कर रहे हैं महकी महकी फजा कर रहे हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अपने रुख को जिधर कर रहे हैं महकी महकी फजा कर रहे हैं, वाह वाह शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, सुभान अल्लाह, अब्दुल कबीर साहब, अकील साहब और डॉक्टर नसीर साहब जिनका हुक्म, एक नज्म के दो तीन शेर मैं हाजिर करता हूँ, इरशाद अता हो अकरम साहब, एक माँ के अजमत को सलाम करते हुए उसके हवाले से एक मसला और दो तीन शेर में पढ़ता हूँ, और ये नई नज्म है इंशाल्लाह ताला, आपकी दुआएं मिलेंगी और ये हमारे नौजवान भी इसमें शरीक होंगे, मैं हाजिर करता हूँ, समाप्त करें बतौर खास, उसके दामन में एक एक फर्द की शिरकत चाहूंगा, उसके दामन में ममता मिलेगी, उसके दामन में ममता मिलेगी, ढेर सारी मोहब्बत
दामन में ममता मिलेगी, उसके दामन में ममता मिलेगी, ढेर सारी मोहब्बत मिलेगी। सिर्फ माँ एक हस्ती है ऐसी जिसके कदमों में जन्नत मिले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकदीर नारे रिसालत फैजाने सैयद उस्मान शहीद। वाह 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 वाह। सिर्फ माँ एक हस्ती है ऐसी जिसके कदमों में जन्नत मिलेगी। और हमारी माएं बहने भी तशरीफ रखती हैं, मैं उनकी भी दुआएं चाहूंगा। हाजिर करता हूँ समाप्त करें बतौर खास नौजवानों के लिए एक शेर हाजिर कर रहा हूँ, समाप्त करें। अपने माँ बाप से हो के बरहम, अपने माँ बाप से हो के बरहम, ऊंचे लहजे में बातें न करना। अपने माँ बाप से हो के बरहम, अपने माँ बाप से हो के बरहम, करना वरना अल्लाह नाराज होगा और फरिश्तों की लानत मिलेगी। वरना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नहीं कलीम साहब बहुत अच्छा शेर मामिनों के हवाले से आपने पेश किया, लेकिन मजबूरी है उनके पास छूटे पैसे नहीं है, वरना मोहब्बतें उनकी मिलती दुआएं उनकी मिल रही है। वरना अल्लाह नाराज होगा। और बहुत ही कीमती शेर मैं हाजिर करता हूँ इंशाल्लाह ताला, बहुत दिनों तक ये शेर याद रखना। सिर्फ माँ उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसके हाथों में है ऐसा जादू, उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसके हाथों में है ऐसा जादू। माँ के हाथों खा कर तो देखो तुमको मीठी में लज्जत मिलेगी। नारे तकबीर नारे रिसालत कुल हिंद नातिया मुशायरा, अजमत-ए-वालिदैन। कलीम तारिक सिर्फ माँ उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसके हाथों में है ऐसा जादू, उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसके हाथों में है ऐसा जादू। माँ के हाथों से खा कर तो देखो तुमको मीठी में लज्जत मिलेगी। माँ के हाथ और
माँ की गोद बच्चे के लिए सबसे पहली दरसगाह, सबसे पहला स्कूल। मैं एक हाजिर कहता हूँ, शेर समाज करें बतौर खास। सिर्फ माँ एक हंसती है ऐसी, माँ ये बोली, माँ ये बोली मेरे प्यारे बेटे, माँ ये बोली मेरे प्यारे बेटे, तरबियत ऐसी कोई न देगा, माँ ये बोली मेरे प्यारे बेटे, माँ ये बोली मेरे प्यारे बेटे, तरबियत ऐसी कोई न देगा, उम्र भर काम आएगी तेरे, बाप से जो नसीहत मिलेगी, सिर्फ माए और आखिरी शेर इस नज़्म का मैं हाजिर करता हूँ समाप्त करने में तो खास। सिर्फ माँ एक हंसती है ऐसी, चाहे चाहे पर्दे से जाओ कमाने, चाहे पर्दे से जाओ कमाने, चाहे कोई हुनर आजमाने, चाहे पर्दे से जाओ कमाने, चाहे पर्दे से जाओ कमाने, चाहे कोई हुनर आजमाने, घर से माँ की दुआ लेके निकलो, हर जगह फतह नुसरत मिलेगी, अरे कलीम आए है, है, है। अल्लाह उम्र में बरकत अता फरमाए भाई, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया, आए है है है, आपकी मोहब्बतें मिली, दुआएं मिली, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अरे थोड़ा सा लग के बोलो बोलो बोलो, एक एक नात का मतला और दो शेर और पढ़ के रखिए। वसीम रामपुरी का हुक्म, अकरम भाई का हुक्म, वो शेर मैं दोबारा पढ़ता हूँ, समाज करें बतौर खास। उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसके हाथों में है सजादू, उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसकी बातों में है ऐसी खुशबू, उसके हाथों में है ऐसा जादू, माँ के हाथों से खा कर तो देखो, तुमको मीठी में लज्जत मिले, हंसती है ऐसी। बहुत बहुत शुक्रिया, एक नाद का मतला और दो शेर और पढ़ के अपनी जगह लेता हूँ, सुनना चाहते हैं ना आप जी? मैं नाद का एक मतला और दो शेर पढ़ता हूँ। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के हवाले से मैं हाजिर करता हूँ, चूंकि मैंने नात के शेरों से इब्तिदा की थी और बीच में ये माँ के हवाले से एक नज्म, दो तीन शेर नात के और पढ़ के अपनी जगह लेता हूँ, सुनेगा। ये आमद का मुजीदा, हाय हाय, एक बार मतल के कहें सुभान अल्लाह। ये आमद का मुजीदा हर एक को सुना, हुजूर आ रहे हैं, शरीकों हाजिर करता हूँ। ये आमद का मुजीदा, ये आमद का मुजदा हर एक को सुना, हुजूर आ रहे हैं, हुजूर आ रहे हैं,
आका के दीवानों खुशियां मनाओ, हुजूर आ रहे, हुजूर आ रहे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आका के दीवानों, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से मदीना हिजरत करके आए तो छोटी छोटी बच्चियां उनके इस्तकबाल में अरबी में अशार पढ़ रही थी, और अंसारे मदीना ने जो उनका इस्तकबाल किया उस मंजर को जहन में रखें और मेरा शेर हाजिर करता हूँ, समाप्त करें। ए आका के दीवानों, दीवानों मदीने में बदीने लगे शादियाने, यही बचिया गा रही थी तराने, यही बचिया रही थी तराने। चलो उनकी राहों में पलकें बिछाओ, हुजूर आ रहे, हुजूर आ रहे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चलो उनकी राहों में पलकें बिछाएं, हुजूर आ रहे हैं। मरहबा अहलन व सहलन मरहबा। सुभान अल्लाह। के दीवानों दीवानों, और बहुत खास आका के दीवानों दीवानों, जमीनों जमा जाले खबरा जो होगा जहां, सुभान अल्लाह। उजालों का अब राज होगा जहां मकीना मकामे, उजाले खबरा जो होगा जहां में, अंधेरों दुकान अपनी अपनी बढ़ाओ, हुजूर आ रहे, हुजूर आ रहे। भाई क्या जबान का इस्तेमाल किया है, अंधेरों दुकान अपनी अपनी बढ़ाओ, हुजूर आ रहे हैं, हुजूर आ रहे हैं। क्या बात है भाई, वाह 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 वाह। दीवानो दीवान, हालांकि मैंने दो तीन शेर कहे थे, दो शेर और इस कलाम के मैं पढ़ दे रहा हूँ, समाप्त कर। आका के दीवानो दीवानो, होने को है अब नबी जी के दर्शन, दिए घी के तुम आज घर घर जलाओ, हुजूर आ रहे, हुजूर आ रहे। आका के दीवानों दीवानों, और आखिरी शेर इस कलाम का पढ़ के अपनी जगह लेता हूँ, समाप्त कर ले मैं तो खास। जगह आपकी कवर हो चुकी है। आका के दीवानों
وسلم سے پہلے اس دنیا کا کیا حال تھا میں حاضر کرتا ہوں شیر سے بات کریں بطور خاص اے آقا کے دیوانوں دیوانوں اداسی کے خول اپنے رخ سے اتارو ارے اداسی کے خول اپنے رخ سے اتارو ارے بے سہارو ارے غم کے مارو خوشی کا ہے موقع ذرا مسکراؤ حضور آ رہے سبحان اللہ دیوانو بہت شکریہ